अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, नारान से बराह रास्त बानी खान आप लोग देख रहे हैं नारान डेली अपडेट। आज 24 अगस्त 2025 नारान आने वालों के लिए या जो नारान आने के लिए सोचते हैं उनके लिए एक छोटा सा क्लिप, अच्छा व्लॉग इंशाल्लाह अज़ीज़ आज का मैं लेके आया हुआ हूँ। आप लोगों ने एक फैमिली लाहौर से आए हुए, उनका भी आप लोगों ने बातें सुननी है कि वो नारान तक किस तरह पहुँचे हैं। मांडरी का पुल सैलाब की नज़र हुआ, नारान में सैलाब आ गया, लैंड स्लाइडिंग हुई, तो वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए जो टूरिस्ट हैं वो यहाँ तक पहुँचे, ये किस तरह पहुँचे आप लोगों ने ब्लॉग के अंदर देखना है। दूसरी बात, झील सैफर मलूक वाली साइड पे मैं गया हुआ था, रास्ते हमारे वहाँ पे रिश्तेदार रहते, मैं और हफीज़ मेरा दोस्त, तो वहाँ के अच्छे अच्छे क्लिप हैं, बड़ी अच्छी जगह है, वो भी मैंने दिखाई है। और दूसरी बात, अहम बात ये कहूँ, नारान का मौसम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल क्लियर है और इसके साथ रोड भी बिल्कुल ठीक है। लाहौर से आई हुई फैमिली की ज़बानी भी आप लोग सुनेंगे। चलते हैं अपना टाइम ज़ाय किए बगैर अपने नेक्स्ट क्लिप की तरफ। माशाल्लाह से प्यारे व्यूवर्स, अमर सिजाद साहब हैं अपनी फैमिली के साथ नारान समरलैंड होटल में आए हुए हैं, इनकी ज़बानी कुछ सुनना चाहते हैं। चलें जी अमर भाई, नारान में मौजूद हैं आप, तो हमारे व्यूवर्स को आप क्या पैगाम देते हैं और क्या कहना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमिर सिजाद है और मैं लाहौर से आया हूँ अपनी फैमिली के साथ। 23 अगस्त को हम लोग लाहौर से निकले हैं, तो हमें डराया गया था जिस तरह जो आजकल हालात चल रहे हैं, लोग कहते ना जाएँ जी, वहाँ पे फ्लड आया हुआ है, मौसम ख़राब है, लेकिन हमें किसी किस्म का कोई मसला नहीं हुआ। हमने अपनी गाड़ी पे वहाँ से आए हैं, या बानी भाई के पास उनके होटल में स्टे किया। माशाल्लाह बहुत अच्छा इनका होटल है, कमरे भी साफ सुथरे, तो अच्छा मौसम ठीक आपको मिला है। तो आपने जब अपनी पैकिंग करके तैयार हुए, आपको रिश्तेदारों ने कॉल भी की होगी कि आप क्यों जा रहे हैं वहाँ पे? लोगों ने मना किया, यार ना जाओ, हालात यहाँ पे बिल्कुल ज़बरदस्त है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं। रात को हल्की सी बारिश हुई है, उसकी वजह से मौसम और बेहतर हो गया है। ठीक है, हल्की फुल्की यहाँ पे बूंदा बांदी बारिश होती रहती है। अच्छा भाभी, आप पहली मरतबा आई हैं या इससे भी पहले आपने? बहुत अच्छा लगा यहाँ। अभी तक तो आपने झील सैफुल मलूक, बाबूसर टॉप और जो पॉइंट है लालाजार नहीं गए आप। अभी कहाँ जाने का सजाद भाई आपका प्रोग्राम है? जा रहे हैं जी बाबूसर टॉप पे, वहाँ से होकर वापस आएंगे। ये इस टाइम आप मेन बाजार नारान समरलैंड होटल में मौजूद हैं। जब आप बाबूसर टॉप जाएंगे, लोलूसर झील रास्ते में जितने भी पॉइंट आते हैं, तो हमारे व्यूअर्स को पता चले कि जनाब मौसम कैसा है और रोड कैसे हैं, तो आपने वहाँ के क्लिप बना के लाने बच्चों के साथ। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में हमारे व्यूअर्स ये भी देखेंगे कि भाई बाबूसर टॉप का मौसम कैसा है, लोलूसर का मौसम कैसा है। आप इंशाल्लाह जहाँ भी जाएंगे आपने क्लिप ज़रूर मेरे लिए बना के लाएंगे, ठीक है? और आने वालों को कोई पैगाम दें कि भाई जो लोग डरे हुए हैं नहीं आना चाहिए। मैं भी अपने बच्चों को लेके आया, लोग और भी आए हुए हैं, डरने का कोई। अच्छा, अक्सर आपने सुना होगा कि टिकटॉक पे, सोशल मीडिया पे मांडरी का पुल सैलाब की नज़र हुआ है, तो आप कोई जहाज़ के ज़रिए आई हैं या नहीं? आपकी गाड़ी बिल्कुल सही है, ज़बरदस्त है, रास्ते में किसी किस्म का कोई मसला नहीं हुआ। ठीक है, हम लाहौर से यहाँ तक आते हुए कल रास्ते में किसी जगह पे बारिश भी नहीं मिली हमें। तो जज़ाकल्लाह, आपकी मोहब्बत है और आप लोगों ने, बंदा अकेला कुछ नहीं है, आप मेरी फैमिली हैं, ठीक है? तो इसी तरह इंशाल्लाह अज़ीज़ चलते रहेंगे। आपने अपने भाई की हेल्प करनी है, मैं अच्छी इन्फॉर्मेशन जो भी हो अपने व्यूअर्स को देता रहूँगा, ठीक है जी? अल्लाह हाफ़िज़। तो प्यारे व्यूअर्स, इस टाइम मैं मौजूद हूँ बाज़ार के एंड वाले हिस्से में। सामने आप लोग देखें जी कसाबी, और उसके बाद मटन शॉप है, ये फ्रूट्स हैं, ये शॉप सारी फ्रूट्स की। और मशहूर कबाब आप लोगों को, मिशन करी का मशहूर चप्पल कबाब जो है नारान का, पूरे नारान वैली में जो मशहूर सरफराज कैफ़े, सरफराज चिकन कबाब, तो ये देखते जाएँ, शिनकारी का मशहूर चप्पल कबाब, इनका ये रेस्टोरेंट यहाँ पे। और उसके बाद ये आगे जनाब इनके तंदूर वाले आगे धड़ाधड़ रोटियाँ बना रहे हैं, पेड़े चेक करें। और सामने इनके उस तरफ ये पूरा मतलब वो अंदर तक फैमिली हाल भी हैं और दोस्तों के लिए भी हैं, ग्रुप्स भी यहाँ पे आके नाश्ता करते हैं और डिनर भी करते हैं और दिन का खाना भी वगैरह खाते हैं, ठीक है जनाब? इसके अलावा मैं आगे चलता हूँ आप लोगों को मज़ीद में फ्रूट्स शॉप, इस तरफ क्रॉकरी स्टोर हैं, सॉरी करियाना स्टोर है, ठीक है जनाब? और इस साइड पे सामने देखें आप लोग तो फ्रूट्स वगैरह। भी बस ये जो जगह है आप मैं मौजूद हूँ जिस जगह पे, ये झील सैफुल मलूक के लिए जहाँ से रास्ता निकल रहा है, ये सामने नीचे बाज़ार, ये ऊपर एक रास्ता जा रहा है, ठीक है? साथ साथ ये झील वाला जो दरिया है छोटा वाला, ये सिर्फ ये गाड़ियाँ जाती हैं यहाँ पे, बाकी अपनी गाड़ियाँ नहीं जाती। और ये अस्पताल है नारान का, ये यूनियन वालों की यहाँ पे जीपों का अड्डा था, यहाँ पे आजकल रश नहीं है इसलिए बाज़ारों के अंदर गाड़ियाँ जाती हैं। ये हाइट है जिस जगह से अभी मैं जा रहा हूँ ऊपर, ये झील सैफुल मलूक वाला रास्ता है,
ठीक है जनाब। अच्छा वीवर्स, फिर मैं उसी बदकिस्मत जगह पे आया हुआ हूँ जहाँ पे मेरी सिस्टर की डेथ हुई थी। डेथ बॉडी यहाँ पे आई हुई थी। अभी मेरे मामू मेरे साथ थे, वो सामने जा रहे हैं। इन्होंने पकड़ी है उसकी जो लाश है, डेथ बॉडी है, इन्होंने साइड पे किए, कपड़े भी उसके उतर गए थे छोटी, तो इन्होंने अपनी चादर अपनी जैकेट उतार के उसके ऊपर लपेटी थी। तो मैं ये जगह समझता रहा हूँ पत्थर। अभी मेरे मामू आए, मुझे कंफर्म इन्होंने बताया कि भाई ये पानी उस टाइम बहुत ज़्यादा हुआ करता था, अभी भी इतना ज़्यादा है, यहाँ पर मैं क्रॉस नहीं कर सकता उसको। तो वो कह रहे हैं यहाँ से भी पानी आ रहा था, तो वो ज़्यादा वाले पानी वाली साइड वो नहीं की, यहाँ से सीधी आई है। कह रहे हैं इस जगह पे आके पानी भी जा रहा था, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं था कि भाई वो इससे नीचे चली जाए। स्पीड था पानी की, जिस तरह समुद्र की लहर आती है, पानी यहाँ तक छोटी आयशा मेरी बहन थी, वो लेके यहाँ तक आया और यहाँ से पूरे अवाम, पूरे यहाँ पे ये सारे लोग देख रहे थे। मेरी बड़ी सिस्टर, भाई वगैरह लोग ऊपर से वो रोड के ज़रिए भाग के यहाँ तक पहुँचे। तो यहाँ मेरे मामू ने कहा किसी की लड़की है, उठा के चादर जैकेट ऊपर पहना के साइड पर लेके गए। तो इतने में मेरी बड़ी सिस्टर थी, वो बेहोश हो गई। उन्होंने कहा कि छोटी बहन थी हमारी। तो ये किस्सा बार बार मैं बताने का मकसद ये है कि अल्लाह की खातिर करें कि हमारा दिल हमसे पूछें, 2-3 साल गुजरे कि ये दुख कैसा होता है दरिया के अंदर जब कोई चली जाए। अभी तो आपको पता है पूरे के पूरे महल्ले, पूरे के पूरे आबादियाँ सैलाब की नज़र हुई हैं। तो आते हैं दरिया के करीब न जाएं, दूर से तस्वीर निकालें, पाँव फिसल के इसके अंदर चले जाएंगे, लाश आपकी पता नहीं किस्मत से मिलेगी या नहीं मिलेगी। दूसरी बात आप लोगों को ये बताऊं, ये आप लोगों को जो पत्थर का एक जंगला नज़र आ रहा है, ये इन्होंने जाला बनाया हुआ है। ये इसलिए बनाया हुआ है जब झील का पानी तेज़ हो तो इस साइड ये जो दरख्त है इस साइड पे मैं अपनी डंडी भी उठाऊँ, यहाँ से पानी सीधा इस तरफ आ जाए। सामने भी उन्होंने जाला लगाया हुआ है, इस साइड पे भी पूरा मुकम्मल जाला लगाया हुआ है, नीचे भी कि भाई पत्थर आके ये मिट्टी है और इस साइड पे ये जंगल हैं, बड़े बड़े दरख्त हैं। इस साइड पे पानी हमला करके सैलाब की शक्ल इख्तियार करके नीचे बाज़ार की तरफ न जाए। ठीक है जनाब। तो ये इन्होंने इसलिए यहाँ पे बड़ा जाला बनाया हुआ है, ये रोड भी डिस्टर्ब न करे। उस साइड से भी बनाया हुआ है, इस साइड से भी बनाया, ताकि पानी जो है वो यहाँ से गुजर के पुल के नीचे से गुजरता हुआ नीचे दरियाए कुनहार को टच करे। चलता हूँ अपना नेक्स्ट क्लिप की तरफ। अच्छा वीवर्स, झील रोड पे हम काफ़ी आगे तक मैं और हफीज़ पैदल आए हुए। ये देखें होटल फरहान एंड रिजॉर्ट है। वो हफीज़ के कर दें, वो खुदा बंदे एंजॉय कर दें। ठंडा माहौल है लेकिन तेज़ हवा इतनी तेज़ चल रही है कि मैं आपको क्या बताऊं। व्यू देखें प्यारे व्यूअर्स, व्यू फरहान होटल के फ्रंट पे ये इन्होंने लान बनाया हुआ है, पार्क बनाया हुआ है बच्चों के लिए। लेकिन बट आप लोगों ने यहाँ से आगे नहीं जाने, यहाँ से आप लोगों ने आगे नहीं जाने। ये देखें, ये दरिया है, झील सैफ अल मलूक से निकलता हुआ, सामने टरबाइन है और इस पहाड़ के पीछे झील सैफ अल मलूक है। और लेदा में रोज़ गए थे, ये जो सामने ऊपर आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, कभी गया नहीं हूँ। नीचे हमारे घर भी रहे, हम 3-4 साल यहाँ नीचे रिहाइश रखी है, लेकिन ऊपर मैं नहीं गया हूँ, टाइम नहीं मिला मुझे। इंशाल्लाह किसी दिन लेदा में रोज़ जाके, अभी जीपें भी जाती हैं तो आपको उसका विज़िट भी मैं करवाऊँगा। बाकी दरख्त देखें, सामने फरहान होटल और फ्रंट पे ये आप लोग देखेंगे लान झूले बच्चों के लिए, और सामने देखेंगे हफीज़ पे इस टाइम रोशनी असर कर रही है। भाई आजकल हफीज़ चटा चटा हो गए, खैर दे ना भाईजान, ठंडा मौसम है, मौज है इधर। तू जिस टाइम आया से बिल्कुल ब्लैक राती तू नजर ना आदा से, तो बात इधर ठंडा माहौल है ना, इधर रंग साफ हो जाता है। हाँ, रोशनी उस टाइम लाइट असर नहीं कर रही थी। चेहरे पे क्या लगा रहे हो अभी आप? जब आए हो ना, अल्लाह गवाह, रात को आप मुझे नजर नहीं आ रहे थे कि बिल्कुल साबुन के साथ सिर्फ मुंह धोइला है, रंग साफ हो जाता है। ओ तेरी खैर हो हफीज, अस्ता रंग भी चटा हो जाए यार, असी भी ब्लैक का खर्चे कर दें आपा दा खर्चे। ईमानदारी ना दस, कोई क्रीम श्रीम तो ना लाने होता। क्रीम नहीं ला रहा था भाईजान, एक चीज़ पे लाइट अल्लाह ना करे असर नहीं करती, तो उस चीज़ पे साबुन किस तरह असर करता है? ईमानदारी से बोलो, क्या लगाते हैं? अच्छा है, चश्मों का पानी है। ओह गुड हो गया जी, चलते हैं जी। ये सिर्फ मुबशर भाई के लिए, वो आपको बहुत पसंद करते हैं ना मुबशर साहब, तो मैं कह रहा हूँ कि मुबशर साहब भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? ठीक, लव यू बोले ही नहीं तो छोड़े। लव यू भाई, कैसे हो? ठीक। मेरे पानी मेरी दूसरी साथी वीडियो बना, और देखते जाएं, ज़बरदस्त वेदर।